आउदबिल्लाजीम बसमीम पीर साजिद हुसैन शाह कौसप इंटरटेनमेंट चैनल की जानब से असलकुम मेरे भाइयों मेरी बहनों आज मैं आपके लिए फिर एक वजीफ़ा ले आया हूँ आपको मेरे टैटर से भी पता चल गया होगा तस्वीर से भी पता चल गया होगा कि शहादत की उंगली आसमान की तरफ उठा अगर आप जो मैं आपको भी वजीफा बताऊंगा इनशा तीन रोज तक मुसलसल वो आयत पढ़ते रहेंगे तो आपकी हर हराजत हर मुराद पूरी होगी असलकुम बायदा मैं शुरू करता हूँ वजू के बाद आसमान की तरफ उंगली उठाकर कर कलमा शहादत पढ़ें और ये दुआ पढ़ें बरकत और फी होगी नबी करीम ने फरमाया है, कि जन्नत की कुंजी नमाज, है और नमाज की कुंजी तहारतगी यानी गुस्सा और, और वजू वगैरह पढ़ते हैं मजीद के आप वजू के दौरान आप कौन सी दुआ पढ़ें? तो अल्लाह तज् में बेपना बरकत अदा फरमा देगा आप इबादत भी करेंगे और अल्लाह को खुश खुश भी करेंगे और आप मालामाल भी हो सकते हैं इन इस वजीफे की बदौलत अल्लाह ताला आपको इतना माल अता फरमाएगा इतना माल अता फरमाएगा कि आप अल्लाह की ही राह में खर्च करेंगे अल्लाह के बंदों पर खर्च करेंगे अगर आपका जाति घर नहीं है तो आप अपना जति घर भी बना सकते हैं अगर आपके पास नौकरी नहीं है तो आप की नौकरी भी लग जाएगी अगर आप चाहते हैं कि आप जिस अहदे पर काम कर का रहे हैं आपको इससे बड़ा अहदा मिल जाए इस अमल की बदौलत आपको बड़ा अहदा ही मिल जाएगा सुबहानल्ला आपकी ज़िंदगी के अंदर सुकून आ जाएगा आपकी तमाम रूहानी और जिस्मानी बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी और आपको घरेलू सुकून भी मयसर आ जाएगा वो दुआ कौन सी है नमाज से पहले वजू है वजू के दौरान आपने ये अमल करना है जो मैं आपको बताऊंगा बताऊँगा बताता हूँ। इस अमल से मतलब याद रहे के कुरान और हदीस में भी वजू के बहुत से फज़ाइल जो हैं वो बयान हुए हैं अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया है वजू के हवाले से कि ईमान वालो ईमान वालो जब सुबह अल्लाह सुबहान अल्लाह ऐमान वालो जब तुम नमाज का इरादा करो तो अपने मुंह और कोनियों तक हाथों को धो और सर का मसा करो और टखनों तक पाँव का मसा करो और इस तरह धो लो और इस तरह हदीस के अंदर भी आता है कि हजूर अक्रम सल्ला वसल्लम इर्शाद फरमाते हैं कि क्या मत के दिन मेरी उम्मत इस हालत में बुलाई जाएगी कि मुंह और हाथ पांव आसारे वजू से चमकते होंगे अल्लाह सुबहान अल्लाह और जैसे हो सके चमक ज्यादा करे लिहाजा आपने अच्छी तरह से वजू करना है ताकि हमारे क्यामत वाले दिन हमारे भी पांव हमारा फेस हम चमक रहा हो नूर नूर हो वजू के बाद आपने वजू वाली दुआ यानी कलमा शहादत पढ़ना है कलमा शहादत पढ़ने के बाद आपने जो दुआ पढ़नी है वो दुआ जो कुरान मजीद के अंदर है जो हमारी तमाम मुश्किल को ख़त्म कर देने वाली है जो तो हमारी तमाम नक ख्वाहिशात को पूरा कर देने वाली है कुरान मजीद में है अल्लाह ताला ने हमारे लिए बहुत सी सहूलियात दी हैं हमारी हर परेशानी का हल कुरान मजीद में बता दिया है कि कोई भी परेशानी हो अल्लाह का दामन पकड़ लो कुरान मजीद पढ़ो कुरान मजीद की कुछ मखसूस आयात हैं कुछ मखसूस वजीफ़े हैं उनको करने से हमारी ज़िंदगी में सुकून आ जाएगा इन तो मैं आपको अब बताता हूँ कि कौन सी दुआ पढ़नी है वज़ू के बाद जो आपने वज़ू वाली दुआ यानी कल मैं शहादत पाल लिया पढ़ने के बाद उसके बाद जो दुआ पढ़नी है तीन दिन तीन दिन मुसलसल आपने मतलब है पांच वक्त की नमाज है हर वजू में आपने कम से कम एक जो है वो पढ़ना है और तीन दिन मुसलसल आपने ये अमल करना है दुआ कौन सी है मैं आपको बताता हूँ शहादत पढ़ने के बाद वजू के बाद आपने वजू वाली दुआ यानी कल मैं शहादत पढ़ने के बाद आपने ये दुआ पढ़नी है वो दुआ कौन सी है अल्लाफी वा दारी वारिफीज वा की तर्जमा अय अल्लाह मेरे लिए मेरे गुनाह बख्श दे और मेरे लिए मेरा घर वसी कर दे मेरे लिए रिज् में बरकत डाल दे आमीन या रबल आलमीन आप वज़ू के दौरान भी ये दुआ मुसलसर पढ़ते रहें यह अमर चंद का है लेकिन इसकी तासीर कलमा कमालात और फवायद बेपनाह हैं अपनी ज़ाती बड़ा घर अच्छी सवारी मुलाजमत और औरदे में तरक्की और बेपनाह फवाद के हामिल ये दुआ है ज्यादा वजू करते हुए यही मशनून दुआ आपने पनी है हज़रत अब्बू हुरैरा रजी अल्लाह तम रविया के रसूल अक्रम सल्ला वही वसलम फरमाते हैं कि मुसलमान बंदा जब वज़ू करता है तो कुली करने से मुंह के गुनाह गिर जाते हैं और जब नाक में पानी डालकर साफ किया तो नाक के गुनाह निक जो है निकल जाते हैं और जब मुंह धोया तो उसके चेहरे के गुनाह निकले यहाँ तक के पलकों के निकले और जब हाथ तो थो हाथों के गुना निकले यहां तक के हाथों के नाखनों से निकले और जब सर का मसा किया तो सर से निकले यहां तक के कानों से निकले और जब पाओ धोए किया स, मसा किया तो पाओ की खतए निकली यहां तक के नाखनों से भी खतएं निकल गई लिहाजा आपने सबसे पहले वजू की नीयत करनी है फिर बसमिल्ला पढ़नी है जो शख्स बसमिल्ला से वजू शुरू करता है जब तक उस बंदे का वजू है अल्लाह ताला के फरिश्ते उसके नाम अमाल में नेकियां लिखते रहते हैं इसलिए आपने बिस्मिल्लाह के साथ वजू करना है और वज़ू की तरतीब है कि आपने इस तरीके से वजू करना है याद रहे कि आपने हर हिस्से को अच्छे तरीके से धोना है ताकि कोई भी जगह खुश्क ना रहे पाकिजगी नस्बी है। अल्लाह पाक हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे, हमारे अमार में अजाफा करे, हमारे रिस्क में बरकत में आमीन वसलम फिर साजिद हुसैन शाह गोसिफ इंटरटेनमेंट चैनल की जानब से असलमकूँ